हेलो दोस्तों, आपका आपके चैनल गवर्नमेंट जॉब तक में हार्दिक स्वागत है। बात करते हैं यूपीएसआई की टाइपिंग से रिलेटेड। आप सबको वैसे तो पता ही चल गया होगा कि यूपीएसआई का एडमिट कार्ड आ चुका है टाइपिंग के लिए, लेकिन कई लोग होंगे जिनको दिक्कत होगी कि एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करें। तो सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और ये जो 15 तारीख का नोटिस है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप जो है वो पहले जहाँ पे आपने रजिस्ट्रेशन कराया होगा वहीं से अकाउंट लॉगिन का पेज खुल के आ जाएगा। फिर वहाँ पे आप देखेंगे ये अकाउंट यूज़र लॉगिन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये आपका रेफरेंस नंबर और पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन क्लिक कर देंगे। ठीक है। देन फिर यहाँ से आप देखेंगे कि यहाँ पे आपका लॉगिन डैशबोर्ड आ जाएगा। आप इस पर नॉर्मली डैशबोर्ड पे जाएंगे और डैशबोर्ड पे जैसे जाएंगे यहाँ पे आपको ये आ रहा है एडमिट कार्ड डाउनलोड फॉर एसआई कॉन्फिडेंशियल एंड एएसआई मिनिस्ट्रियल टाइपिंग टेस्ट। यहाँ पे क्लिक करेंगे। देन आपका एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद डाउनलोड होते ही फिर ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपकी जो भी डिटेल्स है वो सब आ जाएंगे और कितने तारीख से एग्ज़ाम है, टाइपिंग कितने तारीख को एग्ज़ाम है और टाइपिंग रिपोर्टिंग टाइमिंग क्या है और गेट कब बंद हो जाएगा और कितने बजे से कितने बजे तक एग्ज़ाम होगा। बाकी अब यहाँ पे फिर उसके बाद अब जो जो भी एग्ज़ाम होगा उसका सेंटर दिया होगा। फिर उसके नीचे आप जाएंगे तो ये पूरा इंस्ट्रक्शन है जो कि आप ज़रूर एक बार जाने से पहले पढ़ लीजिएगा। और नीचे वही नॉर्मल दिया हुआ है कि 15 मिनट टाइपिंग होगी और मतलब आप अपने डॉक्यूमेंट्स में जो आधार कार्ड ले जा सकते हैं और टाइपिंग करने के लिए आप इस लिंक पे क्लिक भी कर सकते हैं। ये सब चीज़ें दिया हुआ है, आप इसको देख करके हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया हुआ है, तो मतलब इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। जिसको इंग्लिश में पढ़ना हो इंग्लिश में, जिसको हिंदी में पढ़ना हो हिंदी में पढ़ सकता है। बस यही जानकारी थी और जिनकी भी टाइपिंग है उनके लिए ऑल द बेस्ट है। बाकी और अधिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।